बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद और आप देख रहे हैं सईद सॉल्यूशन यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम रिपेयर करने जा रहे हैं डॉलेंस के इस माइक्रोवेव ओवन को जिसके अंदर एबनॉर्मल साउंड है। तो मैं आपको इसके बारे में तफसील से बताऊंगा और इसके सेफ्टी प्रिकॉशंस के बारे में भी आपको बताऊंगा मैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं कि इसमें फ़ॉल्ट क्या है। तो ये एबनॉर्मल साउंड है इसका आज इलाज देखेंगे कि इसका फ़ॉल्ट क्या है। ये तो मैं आपको बताऊंगा इसके फ़ॉल्ट के बारे में। तो अब देखते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं। इस फॉल्ट को हम देखेंगे। अभी जी तो दोस्तों, ये टाइमर इसका कंप्लीट हो गया। तो अब हम देखते हैं कि ये अपनी हीटिंग सही कर रहा है या नहीं। तो बिल्कुल ठीक है, आप देख रहे हैं कि भाप निकल रही है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपने इसके पावर कॉर्ड को निकाल के इसको बिल्कुल न्यूट्रल कर देना है ताकि किसी भी किस्म का कोई रिस्क ना रहे। उसके बाद हम आएंगे सबसे पहले इसके कवर को, इसके जो 3 नट हैं हम इनको रिमूव करेंगे कि इसका ऊपर का कवर हट जाए। तो उसके बाद हम अगले प्रोसीजर पे जाते हैं। लेकिन दोस्तों, एक चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि अब अगर आप थोड़ा बहुत भी टेक्निकल काम जानते हैं तो फिर तो आप ये खुद कर सकते हैं, वरना अगर आपने कभी भी इस तरह के काम नहीं किए हैं तो मेरा मशवरा है कि फिर आप इसमें हाथ ना डालें। तो ये रिमूव हो गया। और सबसे इम्पोर्टेंट इसकी चीज़ ये इसका कैपेसिटर है जो कि हाई वोल्टेज का होता है। तो या तो आप इसकी वायर निकाल दें और इसके या तो इसको डिस्चार्ज करना पड़ेगा। तो बेसिकली ये जो आवाज़ है ये हमारे इस फ़ैन की आवाज़ है। जी हाँ, ये मिट्टी की वजह से और लुब्रिकेशन ना होने की वजह से ये ड्राई हो गया है, बिल्कुल ड्राई हो गया है। तो हम सबसे पहले इसको फ़ैन को इसको रिमूव करते हैं। इसके पीछे सिर्फ एक नट है ये और बाकी इसके 4 क्लिप हैं। तो एक ये स्क्रू जब हम खोलेंगे तो ये पूरा का पूरा फ़ैन जो है वो बाहर आ जाएगा। तो उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको हम कैसे रिपेयर करते हैं। तो यहाँ तक ये खुल चुका है। तो ये इसके 2 स्क्रू आप देख रहे हैं, एक ये मैंने खोल दिया है, दूसरा अब ये मैं आपको खोल कर दिखा के इसको हम इसके प्लास्टिक के कवर से इसको हम अलग कर देंगे। लेकिन उससे पहले इसके फ़ैन को हमको अलग करना पड़ेगा। तो अब ये घूम रहा है, तो किसी चीज़ से आपको ग्रिप प्लायर से या आर्म प्लायर से आप इसको पकड़ के तो थोड़ा सा आप खींचेंगे, ये निकल आया। तो आप देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा इसमें मिट्टी है। तो उसके बाद अब दूसरा इसका स्क्रू भी रिमूव करके और ये आ जाएगा इसका मोटर बाहर। तो अब ये इसमें आवाज़ है। तो इसके भी ये 2 नट हैं जो हमें रिमूव करने पड़ेंगे ताकि हम इसके रॉड को निकाल सकें। और ये जो प्लास्टिक की बॉडी है इसमें वो स्क्रू, ये एक तरफ से ये बुश है इसका और एक आगे की तरफ से बुश है। ये आप देख रहे हैं ये रिमूव हो चुका है। तो उसके बाद ये चीज़ है, ये दोनों इनको ज़रा इनकी सफाई करके तो अब हम देखते हैं कि ये अब इसमें ये थोड़ा सा इस पर ज़ंग लगा हुआ है। तो उससे पहले हम इसको थोड़ा सा साफ़ कर देंगे ताकि ये इजीली बाहर आ सके। तो यहाँ सैंड पेपर हल्का सा इसको हम लगाएंगे ताकि इसकी शाफ्ट साफ़ हो जाए। ये थोड़ा सा इसको साफ़ करने से ये बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, जैसे ये देख रहे हैं। उसके बाद ये थोड़ा सा कपड़े से साफ़ करके ये आप ये निकाल देंगे। तो अब इसको अच्छी तरह से साफ़ करके इसमें हम ग्रीस लगाएंगे इसके बुश में
और थोड़ा सा इस रॉड पर भी बिल्कुल माइनर सा ये हम लगा देंगे ग्रीस, और ये इसको लगा देंगे हम दोबारा। और इस प्लास्टिक के बुश के सेकंड को भी थोड़ा सा हमने ग्रीस लगा देना है। तो वैसे ये मोटर है बिल्कुल सही, इसकी करंट वगैरह सही है, जला नहीं है ये मोटर, सिर्फ़ और सिर्फ लुब्रिकेशन की वजह से ये। तो जिस तरह से हमने इसको खोला सा, तो सेम उसी तरीके से हम इसको वापस फिट करेंगे। तो इसके अंदर ये एक छोटा सा ब्रश है जिसके अंदर हमने ग्रीस दिया है, तो ये इसमें फिक्स करके और इसके बैक साइड से भी हम वही प्लास्टिक का कवर लगाएंगे और फिर इसको स्क्रू से हम टाइट कर देंगे। लेकिन इसको टाइट करते हुए ज़रा एहतियात कीजिएगा कि बहुत ज़्यादा ज़ोर ना आए, ताकि वो प्लास्टिक के कवर टूटने का भी अंदेशा होता है। तो इसको मुनासिब लेवल में जितने फोर्स से आपने खोला था उतना ही टाइट करना पड़ेगा। तो ये अब ये रेडी है और इसमें आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है। तो बाकी तो अब आगे चला के हम उसको चेक करेंगे तो हमें सारा पता चल जाएगा, लेकिन अभी तक ठीक है। उसके बाद सेम उसी तरीके से हमने जैसे इसको खोला था, तो उसी तरीके से इसको हम लगा के और इसके स्क्रू टाइट करेंगे। दोनों स्क्रू हम एक लगा रहे हैं और इनको भी हमने दरमियाने फोर्स से जो है ना वो टाइट करना है। तो ये यहाँ तक हमारा काम हो गया कंप्लीट, और उसके बाद हम उठाएंगे इसके फैन को। ठीक है, और आपने इसको चला के भी थोड़ा सा देखना है कि कहीं जाम तो नहीं है। इसके बाद हम इस फैन को थोड़ा सा करेंगे साफ़, और ये फिर हम उसी तरह से इसको फिक्स करेंगे और घुमा के देखेंगे कहीं ये टच तो नहीं हो रहा है या जाम तो नहीं है, और ये अभी तक बिल्कुल सेट है। और उसके बाद इसी तरह से हम इसको फिक्स करेंगे अपनी जगह पर। और इसमें सिर्फ 4 क्लिप होते हैं और एक स्क्रू होता है जिसको दोबारा हमने टाइट करना है। तो ये फैन का काम हो जाएगा कंप्लीट। देखिए बिल्कुल सही हो गया यहाँ तक। और फिर इसको हम वापस क्लिप को उसी तरह से फिक्स कर देंगे। और बाकी सारी चीज़ें सही हैं। तो अब फाइनली इसको टेस्ट करते हैं। ये एक ठंडे पानी का कप है, ये हम इसमें रखते हैं और इसको वही 1 मिनट की टाइमर पे इसको हम करते हैं रेडी, और देखते हैं कि इसके साउंड में कोई फ़र्क है या नहीं है। चल रहा है टाइमर इसका। हाँ भाई। तो दोस्तों ये है रिज़ल्ट। माशाल्लाह साउंड तो ख़त्म हो चुका